Welcome to all of you. This is my fifth video related to class 12 entrepreneurship subject chapter number 4, that is enterprise growth strategies. Student, in the previous video we have learned about merger, type of merger, acquisition, type of acquisition and the various reasons of having merger and acquisition by business firms. We have learned a lot about this topic in the previous video. Now student, this chapter number 4 is completed now. All topic related to this chapter has been completed now, and the next topic, reason of failure of merger and acquisition, is not part of your syllabus of this year. So student, this chapter is over now. Now the time of PE1 examination. Your PE1 examination will be conducted in the next week. So you must prepare for PE1 examination. So basically student, first of all, the syllabus related to PE1 examination is first two chapters. First chapter is entrepreneurial opportunities and the second one is enterprise planning. These two chapters coming in your PE1 examination. So students, today's video, we have revised the chapter number 1 and chapter number 2. After completion of PE1 examination, then after we move on the next chapter number 5. So student, this class is basically revision class of chapter number 1 and 2. So student, we start from very beginning, from first topic related to chapter 1, that is business opportunity. We will revise all the topics related to chapter 1 and chapter 2. First of all, student, the paper pattern is short MCQ type questions is asking your examination. It may be objective type question answer, it may be fill in the blanks, it may be true and false. So these pattern will be followed in your examination. So basically we prepare short question answer for this PE1 examination. So student, here I am sharing the screen of chapter number 1. Your chapter number 1 is start from here. And the first one is, this is the diagram, entrepreneurship and enterprise. This is the final outcome of an enterprise. First is, what is business opportunity? What is business opportunity? What is the definition of business opportunity? Business opportunity can be described as an economic idea which can be implemented to create a business enterprise and earn profit. That means business opportunity kya hai? Ek economic idea hai. Usko hum use karke kya kar sakte hain? Ek business mein convert kar sakte hain. Maine restaurant ka socha hai. तो एक आइडिया है मेरे माइंड में, यदि मैं उसको प्रॉपर इंप्लीमेंट करूंगी तो मैं हो सकता है उसको बिजनेस में कन्वर्ट कर दूं. मेरे कस्टमर्स मेरे कस्टमर्स बनना स्टार्ट हो जाएंगे. रेस्टोरेंट में बहुत सारे जो पर्संस है, हम बात करेंगे कि आना स्टार्ट हो जाएंगे. धीरे धीरे मेरी सेल इंक्रीज हो जाएगी और मैं प्रॉफिट अर्न करना स्टार्ट कर दूंगी. तो फर्स्ट इज द डेफिनेशन ऑफ बिजनेस अपॉर्चुनिटी. व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ बिजनेस अपॉर्चुनिटी? बिजनेस अपॉर्चुनिटी कैन बी डिस्क्राइब्ड एज एन इकोनॉमिक आइडिया व्हिच कैन बी इंप्लीमेंटेड टू क्रिएट ए बिजनेस एंटरप्राइज एंड अर्न प्रॉफिट. इज इट क्लियर? नाउ वी मूव द नेक्स्ट टॉपिक, एलिमेंट्स ऑफ बिजनेस अपॉर्चुनिटी. व्हाट आर द एलिमेंट्स ऑफ बिजनेस अपॉर्चुनिटी? First is a short market scope. Second is an attractive and acceptable rate of return on investment. Third one is practicability of the idea. Fourth one is competence of the entrepreneur to encash it.
And the last one is potential of future growth. These are the elements of business opportunity. Exam में हो सकता है the objective type में कोई question create हो जाए कि what are the elements of business opportunity, which one is not the element of business opportunity. तो कहने का मतलब है आपको points सबके learn होने चाहिए और लर्न होंगे तभी आप उस पर टिक कर सकेंगे कि हाँ ये पॉइंट इसका है या नहीं है. तो एलिमेंट ऑफ बिजनेस अपॉर्चुनिटी में क्या क्या है? अश्योर्ड मार्केट स्कोप, दैट मीन्स हम यदि किसी को बिजनेस अपॉर्चुनिटी मान रहे हैं तो उसका मार्केट स्कोप है, कस्टमर्स उसको परचेज करने के लिए रेडी हैं, हम प्रोडक्ट को सेल करेंगे मार्केट में उसकी सेल हो जाएगी. सेकेंड वन है अनअट्रैक्टिव एंड एक्सेप्टेबल रेट ऑफ रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, दैट मीन्स हम जितना इन्वेस्ट कर रहे हैं हम में डेफिनेटली हम उस पर क्या कर सके, अर्न कर सके. ऐसा ना हो कि हमने जितने फंड इन्वेस्ट करे वो हमारा वेस्ट चला जाए, हम अर्न ही नहीं कर पाए, हमारा बिजनेस लॉस मेकिंग हो जाए, ऐसा नहीं है. तो हमें ये सब चीजें कंसिडर करनी पड़ेंगी, ये सब पॉइंट हमें कंसिडर करने पड़ेंगे बिफोर an idea converted into a business opportunity. Next one is practicability of the idea. Practically वो idea possible है या नहीं है. मैंने suppose कीजिए कि business start करने का सोचा है कि मतलब मैं all over world है ना food available करा पाऊंगा without the chain of that business or franchising of business. तो ये possible है कि एक ही आउटलेट से सारी जगह फूड पहुंच पाएगा? नहीं. तो आइडिया ऐसा होना चाहिए बिजनेस का जो प्रैक्टिकेबल हो, प्रैक्टिकली हम उसको कर सके. नेक्स्ट है कॉम्पिटेंस ऑफ द एंटरप्रेन्योर टू एनकैश इट, दैट मीन्स एंटरप्रेन्योर में भी एबिलिटी होनी चाहिए कि वो जो उसने आइडिया सोचा है उसको क्या कर सके, एनकैश कर सके, उनको रियलिटी में कन्वर्ट कर सके, जो भी उससे रिलेटेड प्रॉब्लम्स है उनको सॉल्व कर सके. नेक्स्ट वन इज पोटेंशियल ऑफ फ्यूचर ग्रोथ. ऐसा नहीं कि आइडिया हमें आज ही की डेट में प्रॉफिट अर्न करना है बस और हमें कल का मतलब नहीं है. हमें यदि हम कोई सा भी बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं तो डेफिनेटली उसकी फ्यूचर ग्रोथ भी होनी चाहिए. हम ऐसा ना हो कि कोई आउटडेटेड टेक्नोलॉजी के साथ स्टार्ट कर रहे हैं तो होगा क्या कि फ्यूचर में उस बिजनेस की ग्रोथ ही नहीं हो पाएगी. हम सक्सेस जो हमें प्रॉफिट अर्न करना चाहिए हम वो प्रॉफिट ही नहीं अर्न कर पाएंगे. तो दीज आर द बेसिकली एलिमेंट्स ऑफ बिजनेस अपॉर्चुनिटी. तो फर्स्ट वन इज अशोर्ड मार्केट स्कोप, सेकंड वन इज एन अट्रैक्टिव एंड एक्सेप्टेबल रेट ऑफ रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, थर्ड वन इज प्रैक्टिकेबिलिटी ऑफ द आइडिया, फोर्थ वन इज कॉम्पिटेंस नॉट टू एनकैश इट, and the last one is potential of future growth. These are the elements of business opportunity. And what is the definition of business opportunity? Business opportunity can be described as an economic idea which can be implemented to create a business enterprise and earn profit. Is it clear? Now we are moving the next topic. This is the case study. Basically, travel khana related case study. ये जो points मैंने highlight किए हैं जब मैंने आपको ये top chapter read करवाया था, जब आपको उसके बारे में explain किया था तब ये lines मैंने highlight की थी case study से related. हमें सिर्फ इसको study read करना है, इससे related learn कुछ नहीं करना है, बस आपको इससे related क्या concept है, क्या समझाना चाहते हैं तो वो आपको ये पॉइंट्स पता होने चाहिए. नेक्स्ट है एंटरप्रेन्योरियल अपॉर्चुनिटी. व्हाट इज एंटरप्रेन्योरियल अपॉर्चुनिटी? एंटरप्रेन्योरियल अपॉर्चुनिटी इज द प्रोसेस ऑफ कन्वर्टिंग एन आइडिया इनटू एन अपॉर्चुनिटी एंड देन इनटू एन एंटरप्राइज. दैट मीन्स यदि कोई आइडिया आ रहा है हमारे बिजनेस में या हमें माइंड में कोई आइडिया आ रहा है कि हाँ हम ऐसा स्टार्ट कर सकते हैं तो हम डेफिनेटली उसको क्या करेंगे, उस अपॉर्चुनिटी को ग्रेप करेंगे एंड देन आफ्टर उसको क्या करेंगे, बिजनेस बना देंगे, उसको स्टार्ट कर देंगे. तो एंटरप्रेन्योरियल अपॉर्चुनिटी इज ए प्रोसेस ऑफ कन्वर्टिंग एन आइडिया इंटू एन अपॉर्चुनिटी एंड देन इंटू एन एंटरप्राइज. फर्स्ट आइडिया को किसमें कन्वर्ट करेंगे? अपॉर्चुनिटी में. और अपॉर्चुनिटी जो बिजनेस अपॉर्चुनिटी क्रिएट करेंगे तो डेफिनेटली हम उसके बारे में बिजनेस के स्टार्ट करने की सोचेंगे, तो जो बिजनेस हम स्टार्ट करेंगे वो क्या होगा? एंटरप्राइज. इज इट क्लियर?
So here is the definition of entrepreneurial opportunities, sensing entrepreneurial opportunity. Sensing entrepreneurial opportunities is a process of converting an idea into an opportunity and then into an enterprise. Is it clear? Now, student, next we are moving the next topic. That is factors involved in sensing opportunities. Factors, कौन कौन से factors involved हैं जिनके थ्रू हम आइडिया लगा सकते हैं कि एक सेंस करना, that means कि यहाँ पे बिजनेस अपॉर्चुनिटी है, कि हम इस आइडिया को बिजनेस में कन्वर्ट कर सकते हैं, तो कौन कौन से फैक्टर्स इन्वॉल्व है. फर्स्ट वन इज एबिलिटी टू परसीव एंड प्रिजर्व बेसिक आइडियाज विच कुड बी यूज कॉमर्शियली. एबिलिटी टू परसीव दैट मीन्स आइडिया लगाना, कोई चीज एग्जिस्ट करती है और उसको हम क्या कर सकते हैं, हम उसकी कोई प्रॉब्लम है या चेंजेस है, इन्वेंशन की बात करें या फिर कॉम्पिटिशन या इनोवेशन, हम उनको क्या कर सकते हैं, उनको कॉमर्शियली कन्वर्ट कर सकते हैं क्या. तो फर्स्ट वन इज एबिलिटी टू परसीव. Ability to perceive and preserve basic ideas which could be used commercially. Second one is ability to harness different sources of information. That means first one क्या बोल रहा है कि हमारे जो आसपास में जो environment है उससे idea लगाना कि हमें कोई opportunity है क्या available, उसको हम commercially convert कर सकते हैं क्या. तो first one is ability to perceive and preserve basic ideas which could be used commercially. Second one is ability to harness different sources of information. That means different sources of information. जैसे government information एक seminar हुआ है government का, उसमें बोल रही कि थी इतने कोई business करने में interested है, particular इस field में थी कोई business start करता है तो इतने रुपए की subsidy government के द्वारा provide की जाएगी. या फिर जो various mentors बोल रहे हैं, business tycoons बता रहे हैं कि हाँ इस field में बहुत opportunities हैं और आप उन information के basis में कोई opportunities को sense कर रहे हैं. तो second one is ability to harness different sources of information. And the third one is vision and creativity. क्रिएटिविटी से आप कोई सेंस अपॉर्चुनिटी को क्या कर सकते हैं, सेंस कर सकते हैं. तो दीज आर द फैक्टर्स इन्वॉल्व्ड इन सेंसिंग अपॉर्चुनिटीज. हाउ मेनी फैक्टर्स इन्वॉल्व, थ्री फैक्टर्स इन्वॉल्व. फर्स्ट वन इज एबिलिटी टू परसीव एंड प्रिजर्व बेसिक आइडियाज विच कुड बी यूज कमर्शियली. सेकेंड वन इज एबिलिटी टू हार्नेस डिफरेंट सोर्सेज ऑफ information. And the third one is vision and creativity. Is it clear? Ability to perceive and preserve basic ideas. That means जो हमें perceive हमारे आसपास में जो exist करते हैं उनसे हम business opportunity को कैसे sense कर सकते हैं. तो जो first point है factors involved in sensing business opportunity का जो first point है वो क्या है, ability to perceive and preserve basic ideas. और ये किस तरीके से हम basic ideas को sense कर सकते हैं, by problem. किसी को problem है, हम उसको solution लाके एक business में क्या कर सकते हैं, एक opportunity create कर सकते हैं, sense कर सकते हैं. जैसे suppose कीजिए लोगों को एक जगह से दूसरे जगह travel करने में problem हो रही थी, तो Ola, Uber, ये क्या है, उन्होंने problem solve किया. तो problem से हम आइडियाज प्रिजर्व कर सकते हैं, परसीव कर सकते हैं, चेंज से कर सकते हैं. जो लोगों की लाइफ स्टाइल में या टेक्नोलॉजिकल चेंजेस आ रहे हैं उनके थ्रू कर सकते हैं, इन्वेंशन से कर सकते हैं, कॉम्पिटिशन एंड इनोवेशन. सो एबिलिटी टू परसीव एंड प्रिजर्व बेसिक आइडियाज लाइक प्रॉब्लम्स, चेंज, इन्वेंशन, कॉम्पिटिशन एंड इनोवेशन. इज इट क्लियर? फ्रॉम दीज आइडिया दीज sources we can perceive and preserve basic ideas. Is this clear? Ability to harness different sources of information. Different sources of information हम कहाँ से
अराइज कर सकते हैं लाइक मैगजीन्स, जनरल्स, बुक्स, सेमिनार, ट्रेड शोज, फैमिली मेंबर्स, कस्टमर, फ्रेंड एक्सेट्रा helps in getting information that results in evolution of basic idea. Is it clear? Next one is reason and creativity. You know it very well. We have learned lot of about reason and creativity from class 11. Is it clear? So basically three factors involved in sensing opportunities. First one is ability to perceive and preserve basic ideas which could be used commercially. Second one is ability to harness different sources of information. And the third one is vision and creativity. Is it clear? Now, student, we are moving the next topic, that is environment scanning. What is environment scanning? Careful monitoring of an organization internal and external environment for detecting early signs of opportunities and threats that may influence its current and future plan. Careful monitoring, that means check karna. जो बिजनेस एनवायरनमेंट है, बिजनेस का इंटरनल एनवायरनमेंट हो सकता है, वो बिजनेस इंटरनल दैट मींस वो बिजनेस का इंटरनल एनवायरनमेंट, वो उसके इंटरनल जो बिजनेस प्रोसेस हो सकती है, उसका अकाउंट्स डिपार्टमेंट, उसके वेरियस डिपार्टमेंट हो सकते हैं, उसके जो मेंबर्स हो सकते हैं, उसके एम्प्लॉइज हो सकते हैं. तो केयरफुल मॉनिटरिंग ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन इंटरनल एंड एक्सटर्नल एनवायरनमेंट. एक्सटर्नल एनवायरनमेंट कौन से हो सकते हैं? गवर्नमेंट हो सकती है, उसके स्टेक होल्डर्स हो सकते हैं, बहुत सारे अपन इंटरनल और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट इसके अंदर स्टडी भी करेंगे. So careful monitoring of an organization internal and external environment for detecting early signs of opportunities. Early signs of opportunities का meaning है कि सबसे पहले opportunity find out करना, ताकि आप उसका क्या कर सके, opportunity का कारण आप business में benefit अचीव कर सके, या जो भी यदि threat है उसको क्या कर सके, find out कर सके, ताकि business में जो भी चेंजेस करने हो उस थ्रेड से प्रिवेंट करने के लिए, बचने के लिए वो चेंजेस कर सके, ताकि आप बिजनेस में आपको लॉसेस ना हो. तो केयरफुल मॉनिटरिंग करेंगे क्या होगा, हमें हो सकता है यदि कोई अपॉर्चुनिटी हमें दिख रही है और सबसे पहले हम उसे बिजनेस में या मार्केट एनवायरमेंट में लेके आ रहे हैं, तो हमें क्या होगा, प्रॉफिट होगा डेफिनेटली. और यदि कोई थ्रेड है तो उसको हम रिमूव कर देंगे हमारे बिजनेस में, तो क्या होगा, हमें जो लॉसेस होने हैं वो लॉसेस नहीं होंगे. तो दैट इज अ मेन रीजन ऑफ एनवायरनमेंट स्कैनिंग. स्कैनिंग मतलब चेक करना. तो व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ एनवायरनमेंट स्कैनिंग? केयरफुल मॉनिटरिंग ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन इंटरनल एंड एक्सटर्नल एनवायरनमेंट फॉर डिटेक्टिंग अर्ली साइंस ऑफ अपॉर्चुनिटीज एंड थ्रेट्स दैट मे इन्फ्लुएंस इट्स करंट एंड फ्यूचर प्लान. इज इट क्लियर? व्हाई डू वी नीड टू स्कैन अवर एनवायरनमेंट? स्कैन करना क्यों जरूरी है? ताकि कोई भी चेंजेस हो हम उसके अकॉर्डिंग क्या कर सके, हम हमारे बिजनेस में चेंजेस लेके आ जाए. अदरवाइज क्या हो जाएगा, हमारा बिजनेस या तो आउटडेटेड टेक्नोलॉजी के साथ हो जाएगा और धीरे धीरे क्या हो जाएगा, हमें लॉसेस स्टार्ट होने लग जाएंगे. इज इट क्लियर? Next topic is importance of environment scanning. What are the importance of environment scanning? First one is identification of opportunity to get first mover advantage. First mover advantage, that means various opportunities market mein hai, lekin yadi aapne first उसको फाइंड आउट किया है और आप तो उसके अकॉर्डिंग प्रोडक्ट या सर्विस लेके आ रहे हैं, तो आपको डेफिनेटली क्या होगा, बेनिफिट होगा. तो आइडेंटिफिकेशन ऑफ अपॉर्चुनिटी टू गेट फर्स्ट मूवर एडवांटेजेस. सेकंड वन इज फॉर्मुलेशन ऑफ स्ट्रेटजीज एंड पॉलिसीज. यदि बिजनेस में कुछ आप देख रहे हैं कि एनवायरमेंट में कुछ न्यू चेंजेस आ रहे हैं, तो यदि आपने एनवायरमेंट स्कैनिंग कर रहे हैं तो आप क्या करेंगे, उसके अकॉर्डिंग स्ट्रेटजीज एंड पॉलिसीज क्रिएट करेंगे. नेक्स्ट इज टैपिंग यूजफुल रिसोर्सेज. यू नो इट वेरी वेल दैट इन अवर एनवायरमेंट रिसोर्सेज आर वेरी लिमिटेड, एंड इन बिजनेस वी हैव आल्सो लिमिटेड रिसोर्सेज. इट मे बी
money, it may be human resource, it may be financial and various resources. So tapping useful resources means hum unlimited resources ka kya kar sakte hain, best optimum use kar sakte hain, ताकि हम जो लॉसेस होने हुए हैं या जो भी है हम एक्स्ट्रा रिसोर्सेज उस लिमिटेड वर्क के लिए होंगे तो उससे बच सके. नेक्स्ट वन इज बेटर परफॉर्मेंस. हम क्या कर सकेंगे? बेटर परफॉर्मेंस कर सकते हैं. नेक्स्ट वन इज सेंसिटाइजेशन ऑफ एंटरप्रेन्योर टू कोप अप विद रैपिड चेंजेस. ताकि जो एनवायरमेंट में, जो बिजनेस एनवायरमेंट में जो रैपिड चेंजेस आ रहे हैं, बहुत ज्यादा चेंजेस आ रहे हैं, तो उनको सेंसिटाइज़ करना, उनको ट्रेंड्स को पता लगाना और क्या करना, अपने बिजनेस में उस अकॉर्डिंग चेंजेस ले आना. नेक्स्ट है इमेज बिल्डिंग. यदि हम कोई भी न्यू प्रोडक्ट, न्यू चेंजेस यदि हम लेके आ रहे हैं हमारे बिजनेस में, रेगुलरली लेके आ रहे हैं, तो धीरे धीरे हमारे बिजनेस की क्या होती है, रेपुटेशन क्रिएट होती है, गुडविल क्रिएट होती है. और उसके अकॉर्डिंग हम क्या कर सकते हैं, गुडविल क्रिएट होती है तो हम हमारे जो हमारी इमेज हमारे बिजनेस की वो भी क्या होती है, इंक्रीज होती है. सो बेसिकली वी हैव रीड अबाउट द सिक्स इंपोर्टेंस ऑफ एनवायरमेंट स्कैनिंग. फर्स्ट वन इज आइडेंटिफिकेशन ऑफ अपॉर्चुनिटीज टू गेट फर्स्ट मूवर एडवांटेज. सेकेंड वन इज फॉर्मुलेशन ऑफ स्ट्रेटेजीज एंड पॉलिसीज. थर्ड वन इज टैपिंग यूजफुल रिसोर्सेज. And the fourth one is better performance. And the fifth one is sensitization of entrepreneurs to cope with rapid changes. And the sixth one is image building. Is it clear? These are the importance of environment scanning. Now we are moving the next topic, SWOT analysis. SWOT analysis, what is SWOT analysis? SWOT analysis basically include two type of environment scanning, internal analysis and external analysis. In internal analysis, we find out the strength of our business, weaknesses of our business. And in external environment, we find out opportunities for our business and threats for our business. So basically, this is SWOT metrics. S means strength, W means weakness, O means opportunities, and T means threads. Is it clear? This is SWOT analysis. Next one is analysis of environment. What is environment analysis? Environment, this is the definition of environment analysis. Environment analysis is a process of monitoring the economic and non-economic environment to determine the opportunities and threats to an organization. What is in environment analysis? Environment analysis is the process of monitoring, means checking the economic and non-economic environment to determine the opportunities and threats of